નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મિત્રો આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર ધોરણ આઠ વિષય હિન્દીની સ્વ અધ્યયન પથ્થિનો ભાગ નંબર ચારનું ચેપ્ટર નંબર નવ મમતાની વાત કરવાના છીએ અહીંયા મિત્રો આ રીતનું હિન્દીના પાઠનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન છે મિત્રો આવા જ સોલ્યુશન મેળવવા માટે આપણી ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરો અને આ વિડીયો તમારા મિત્રો સાથે જરૂરથી શેર કરો બીજું કે મિત્રો આપણી યુટ્યુબ ચેનલ ઉપર સ્વ પોથીના ભાગ ચારના તમામ પ્રકરણના સોલ્યુશન મૂકેલા છે જે તમને મારી યુટ્યુબ ચેનલના પ્લેલિસ્ટમાંથી મળી જશે આ ઉપરાંત મિત્રો આ દરેક પ્રકરણની પીડીએફ જોવા માટે આપણે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં આપણી એપ્લિકેશન શાળા શિક્ષકની લિંક આપેલી છે ત્યાંથી આ શાળા શિક્ષક એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરી અને આ દરેક પ્રકરણની પીડીએફ મેળવી શકો છો तो मित्रों शुरू करिए धोरण आठ विषय हिंदी स्वाध्यान पोथी भाग चार नो पाठ नौ ममता तो अँ इतना प्रश्न प्रश्न आप प्रश्न एक सही विकल्प चुनकर बॉक्स में राइट का निशान कीजिए पहले ममता के लिए किसी वस्तु का अभाव संभव ना न था क्यों तो मैं तीजो से वह मंत्री चुड़ामणि की अकेली दुहिता थी बीजू ममता किस धर्म का पालन करना चाहती थी ममता किस धर्म का पालन करना चाहती थी अतिथि धर्म का त्रिजु मंगल के प्राणों की रक्षा हुई क्योंकि ममता ने उसे आश्रय दिया त्यार पोथ चीर विश्राम गृह में जाना महावरे का अर्थ है पृथ्वी होना पांचमू शब्दार्थ की गलत जोड़ पहचानिए विभूति अनुभूति छठो शिकारियों के भय से मृगों के छिपने का वहन शब्द समूह के लिए कौन सा शब्द प्रयुक्त हुआ है मृगदाव सातवो ममता को अपनी झोपड़ी टूट जाने की परवाह नहीं थी क्योंकि वह चीर विश्राम ग्रो में जा रही थी आठ मु पिता द्वारा ली गई रिश्वत को ममता ने क्या कहा अनर्थ नौ ममता से आश्रय मांगने वाला मुंगल कौन था हुमायूं ત્યાર પછી प्रश्न 2 प्रश्नों के उत्तर लिखिए उत्कोच के बारे में ममता और उसके पिता की सोच में क्या अंतर था चुड़ामणि ने शत्रु का उत्कोच स्वीकार कर लिया था जबकि ममता ने कहा कि यह अर्थ नहीं अनर्थ है हम भीख मांगने के लिए भीख मांगेंगे लेकिन शत्रु का उत्कोच नहीं लेंगे यह कह कहकर उसका अस्वीकार किया पथिक को आश्रम देने में ममता की जगह आप होते तो क्या करते पथिक को आश्रय देने में ममता की जगह तो को आश्रय देता क्योंकि अतिथि धर्म निभाना हमारा कर्तव्य है त्रीजू मंत्री चुड़ामणि क्यों व्यथित थे श्रोण के प्रवाह और उसके कलनाद में ममता अपना जीवन मिलाने में बेसूद थी वह पिता का आना भी न जान सकी इसलिए थे। चौथु ममता ने पथिक को क्यों आश्रय दिया ममता ने पथिक को आश्रय दिया क्योंकि वह अतिथि धर्म को मानती थी अतिथि धर्म में अतिथि को आश्रय देना चाहिए फिर चाहे वो दुश्मन ही क्यों न हो पांचमु चुड़ामणि ने ममता को मूर्ख क्यों कहा चुड़ामणि चुड़ामणि ने बहुत सारा सोना देने के लिए ममता के पास आए लेकिन ममता ने यह अर्थ नहीं अनर्थ है वह कर, कर उनका अस्वीकार किया इसलिए चुड़ामणि ने ममता को मूर्ख कहा छठू अष्टकोण मंदिर के शिलालेख पर क्या लिखा गया अष्टकोण मंदिर के शिलालेख पर लिखा गया कि सोते देश के नरेश ने एक दिन यहाँ विश्राम किया था उनके पुत्र अकबर ने उनकी स्मृति में यह विशाल गगनचुम्बी मंदिर बनवाया। प्रश्न त्र रूपरेखा के आधार पर कहानी लेखन कीजिए तो अः तमने मुद्दा मुद्दा कहानी नहानी घना जंगल वृक्षों पर पंछियों का बसेरा रोज पंखियों का बच्चों के लिए दाना चुगने मुद्दा कहानी छे। तो कहानी शीर्षक समझदार बच्चे घने जंगल में ऊंचे ऊंचे वृक्ष पर अनेक का पक्षी का बसेरा था हर सुबह पक्षी की माँ अपने छोटे छोटे बच्चों को साथ लेकर दाना चुगने उठ जाया करती थी परन्तु हर बार जाते समय वह बच्चों को समझाती कि बच्चों कभी फंसना नहीं शिकारी आएगा झाल बिछाएगा जरा भी लालच मत करना बच्चे बात रटने रहते फंसना नहीं झाल बिछाएगा एक दिन माँ दाना ढूंढने नीचे उतरी बच्चों ने भी पेड़ से नीचे झाक कर देखा जमीन पर बहुत सारा दाना बिखरा था वे दाना देखकर खुश हुए पर तभी उन्हें मां की सीख याद आई उन्हें चौकन्ने होकर आसपास देखा था। थोड़ी दूर पर जाल बिछा हुआ था बच्चों ने तुरंत सावधान होकर पेड़ की ऊंचाई में वापस उठ जाना ही ठीक समझा तभी जालियों के पीछे छिपा शिकारी बाहर निकलकर बच्चों को समझदारी से उठते देखकर वह पछता गया कि उसकी चालाकी काम न आ सकी इस प्रकार समझदार બચ્ચોને માકી શીખ માનકર અપને આપકો શિકારી કે ઝાલ સે બચા લિયા કહાની સે એ શીખ મિલતી હૈ કે સાવધાન ઓર માતા પિતા કી શીખ હમેશા કામ આતી હૈ ત્યાર પછી ચિત્ર કે આધાર પર કહાની લિખીએ આ ચિત્ર છે ચિત્ર જોઈને તમારે વાર્તા લખવાની છે આમાં કાગડો છે પૂરી લેન આવ્યો છે નીચે શિયાર છે અને कागड़े सीआरएफ कागड़ापासे पूरी में गई चाचमथी पूरी नीचे पड़े छे ने सीआर पुलियन भागे छे तो वार्ता નું શીર્ષક છે ચતુર લોમડી એક દિન એક કવા એક તહની પર બેઠા થા તેની ચોચ મે એક સ્વાદિષ્ટ રોટી કા ટુકડા થા તભી વહા એક લાલચ ચાલાક લોમડી આ પોંચી લોમડી ને રોટી દેખી તો ઉસકે મુમે પાણી આ ગયા लोमड़ी ने कोय की ओर देखकर मीठी आवाज में कहा कौवा भाई तुम तो कितने सुंदर हो अगर तुम गाना गाओ तो जंगल का हर जीवन तुम्हारा प्रशंसक बन जाएगा लोमड़ी की बात सुनकर कौवा बहुत खुश हुआ और घर से भर गया जैसे ही कौवे ने गाना गाने के लिए अपना मुंह खोला वैसे ही उसकी चोंच में दबा रोटी का टुकड़ा नीचे गिर पड़ा लोमड़ी तो इसी मौके की तलाश में थी उसने तुरंत रोटी का टुकड़ा उठाया और भाग गई कौवा पछताता रह गया और उसे समझ आ गया कि उसकी प्रशंसा केवल उससे छलने के लिए की गई थी त्यार पछी प्रश्न पांच छे समानार्थी शब्द लिखकर मूल शब्द का वाक्य में प्रयोग कीजिए तो दुर्ग किला गढ़ राज्य के चारों ओर दुर्ग होते हैं प्रवाह बहाव नदी का प्रवाह तेज था दोहिता पुत्री वह मंत्री का दोहिता है पीड़ित व्यथित तो पीड़ित ममता बड़ी व्यथित थी उत्कोच तो घोष रिश्वत हमें उत्कोच नहीं लेना चाहिए वध हत्या मंत्री का वध हो गया शरण आश्रय शरण पना ममता ने उसे आश्रय दिया आजीवन जीवन भर वह आजीवन सत्यनिष्ठ रही उपहार भेंट राजा ने उसे उपहार दिए हताशा निराशा ममता को हताशा ने घेर लिया प्रश्न निम्नलिखित वाक्यों का वचन बदलकर फिर से लिखिए पहलो पेड़ पर चिड़िया बैठी है पेड़ों पर चिड़िया बैठी है घर के दरवाजे बड़े हैं बराबर बीजू त्रीजू मैदान में नदी बहती है मैदान में नदियां बहती है चौथों कक्षा में लड़का बैठा है कक्षा में लड़के बैठे हैं पांचव मंदिर में घंटी बज रही है मंदिर में घंटिया बज रही है सातवू परिच्छेद को पढ़कर दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए तो फक्रवाची आणि प्रश्नांना जवाब લખવાના છે. પેલું, પારિજાત નીલે આસમાન મેં શીર્ષ ઉઠાકર સાંગ સે ક્યો ખડા રહેતા થા? ઉસકી સુંદરતા ઓર રંગ રૂપ નીરાલા થા. ઉસને અપને ગુણો કા પૂરા પતા થા ઇસલીએ. બીજુ, જંગલ નંદન કબ બન જાતા થા? પારિજાત જબ સુગંધ સુગંધ ફરા, પરાગ જંગલ મેં बिखेरता तब जंगल नंदन बन जाता त्रिजु सब परिजात की तरह क्यों भागते थे चुंबक की तरह पारीजात सबको अपनी तरफ खींचे खिंचाता है इसीलिए चौथु तितली के लिए परिच्छेद में कौन सा विशेषण प्रयुक्त किया है सप्तरंगी सोले और चटकली तितलिया इस परिच्छेद का उचित शीर्षक लिखे पेड़ों का सरताज परिजात प्रश्न आठ निम्नलिखित वाक्यों में से सूचना अनुसार फिर से लिखिए तो सोनल गीत गा रही है भविष्य काल बनाइए सोनल गीत गाएगी बीजू राजेश सोमनाथ गया था वर्तमान काल राजेश सोमनाथ जा रहा है त्रिजु हर्ष कल उपवास करेगा भूतकाल बनाइए हर्ष ने कल उपवास किया था चौथो विकास अक्सर झाकता रहता था वर्तमान काल विकास अक्सर झाकता रहता है पांचवों ખુશી કા ગૃહ કાર્ય જલ્દી સમાપ્ત હો ગયા ભવિષ્યકાલ ખુશી કા ગૃહકાર્ય જલ્દી સમાપ્ત હો જાય તો મિત્રો આ તો આપણું ધોરણ આઠ વિષય હિન્દી ની સ્વાધ્ય પથ્થિના પાઠનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન જોયું મિત્રો આ આવા સોલ્યુશન મેળવવા માટે આપણી ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ કરો અને આ વિડીયો તમારા મિત્રો સાથે શેર કરો